With some numericals based on Coulomb's law. First, look over here. Question number one. I'll give the basic idea of how the question is there and what kind of questions come in the examination. Okay? Suppose I tell you there is a triangle and I want to find their charges over here. Plus Q, and plus Q. And I want to find the force on the any one charge. Force on any one charge. So it is very simple how to do it. They both, suppose I want to find force on this charge. This charge and this charge will repel. Can I say the force is F? And the force will become K, Q square upon A square. Let the side be A. इन दोनों के बीच में और भी द फोर्स टेल मी सेम ना एफ दैट इज के क्यू स्क्वायर बाय ए स्क्वायर कैन एनीवन टेल मी व्हाट इज द एंगल बिटवीन देम दिस इज एन इक्विलैटरल ट्रायंगल एवरीथिंग इज ए दिस इज 60 सो दिस विल आल्सो बी 60 एंड यू नो इफ द एंगल बिटवीन देम इज 60 एंड बोथ आर एफ व्हाट इज द आंसर रूट रूट 3f. So this answer will become root 3f. That will become root 3 times of k q square by a square. This is the answer, beta. Hearing it? Very simple. अभी इसी types पे बहुत सारे questions हम लोग देखते हैं. सब लोग इधर ध्यान दीजिए, बेटा. Question number 2. Okay. So there is a square placed. Look over here. This is Q, this is Q, and the side is A. I want to find the force on one charge, any one charge. ये दोनों क्या करेंगे? Repel. कितना force रहेगा बेटा? F, K Q square by A square. ये दोनों क्या करेंगे? Repel. With the force of F, same thing, K Q square by A square. Yes or no? अच्छा, can anyone tell me what is this side equal to? This diagonal equal to? Root 2a. तो ये force जो रहेगा इन दोनों के बीच में, this Q and this Q, that will become F dash, and that F dash will become K Q square by root 2a the whole square, that is 2a square. Yes or no? अच्छा, F and F के बीच में angle कितना है? 90. जब F and F होता है और एंगल 90 होता है तो व्हाट इज द रिजल्टेंट रूट 2F एंड दैट विल बी इन द सेम डायरेक्शन एज दिस सो व्हाट विल बी द रिजल्टेंट ओवर हियर इफ यू सी द रिजल्टेंट इट विल बी F डैश भी होगा यहां पर एंड क्या होगा रूट 2F भी होगा तो व्हाट इज द रिजल्टेंट फोर्स ओवर हियर F डैश प्लस रूट 2F ना दैट विल बी K Q स्क्वायर बाय 2a square that is f dash plus root 2 f. Can I say this is the answer? Are you all understanding, man? Okay. Question number 3. These are same type ke questions hai. If I tell you there is a hexagon given to you, skew is placed. समझ में आ रहा है? I place a charge at the center, Q naught. Can anyone tell me what will be the force at the center of the charge? Zero. Q zero. This will repel. This will repel. They will cancel. This and this will cancel. This and this will cancel. So force acting on Q naught will become, due to all the charges, will become equal to what, beta? Zero. So hexagon ho, pentagon ho,
इट विल ऑलवेज, अच्छा स्क्वायर हो तो भी जीरो रहेगा. अंडरस्टैंड व्हाट्स हैपनिंग? अच्छा ट्राइंगल हो तो ट्राइंगल के सेंट्रोइड पे सपोज हमने प्लेस किया, हम देखते हैं जीरो आना चाहिए. ठीक है, हम देखते हैं कैसे जीरो आएगा. आई आर अंडरस्टैंडिंग व्हाट्स हैपनिंग? व्हाट एम आई डूइंग? सी, इफ आई प्लेस अ डियर, क्वेश्चन नंबर 4, इफ आई डू अ डियर, ये ऐसे है, ये क्या बेटा क्यू क्यू एंड क्यू, एंड यहां पर हमने क्या लगाया सेंट्रोइड पर क्यू नॉट. ये दोनों क्या करेंगे? रिपेल. ये दोनों क्या करेंगे? रिपेल. ये दोनों क्या करेंगे? रिपेल. आई ऑल अंडरस्टैंडिंग? ये क्यों नॉट है, ये ऐसे. ठीक है, अच्छा कोई बता सकते ये एंगल कितना रहेगा? बेटा अगर ये 60 है तो ये सामने वाला कितना रहेगा? 120. पता है ना भाई, साइक्लिक क्वाड्रिलैटरल बनाएगा तो इट विल बी 120. अच्छा 120 की खासियत पता है आपको? व्हेनेवर टू फोर्सेस आते हैं व्हिच आर सेपरेटेड बाय 120, व्हाट इज द रिजल्टेंट? एफ. तो आप देखिए इन दोनों का रिजल्टेंट है एफ, एंड ये नीचे भी क्या है? एफ. सो हाउ मच इज द रिजल्टेंट ओवर हियर? जीरो. आई विल अंडरस्टैंडिंग. So it is like this. These kind of questions are asked in the examination in the part. Understanding, कुछ new level का nice level question we'll do. This is over, ना? Okay. Nice level question we'll do. I'll give you the question. See now. सुनिए क्या हो रहा है. There are two charges. Listen, there are two charges. Pendulum है, charge है Q, Q. Mass भी m है. इसका density जो है वो rho है. कितना है? Rho है. Will they attract or repel? Repel होंगे. Suppose they make an angle of theta with the vertical. And they, this is placed in air. बेटा एयर का के का वैल्यू कितना होता है? 1. क्वेश्चन में समझा रहा हूँ, क्वेश्चन में समझा रहा हूँ. अभी क्या होगा? यही सिस्टम को मैंने पानी में डाल दिया. आई पुट दिस सिस्टम इन व्हाट? वाटर. दे आर टेलिंग यू इन द क्वेश्चन दैट द एंगल रिमेन्स द सेम. द एंगल रिमेन्स द सेम. ये भी थीटा है, ये भी थीटा रहेगा. बट आई एम पुटिंग इन वाटर जिसका के का वैल्यू हमें पता नहीं है. एंड वाटर का डेंसिटी इज सिग्मा. वाटर का डेंसिटी कितना है? सिग्मा. आई वांट टू फाइंड द के ऑफ वाटर. के फॉर एयर कितना है? 1 है. के फॉर वाटर ढूंढना है. डिड यू गेट द अंडरस्टैंडिंग क्वेश्चन? ये पूरा सिस्टम पानी में है, ये पूरा सिस्टम एयर में है. ओके सर, नाउ लुक ओवर हियर. हम लोग देखते हैं कैसे बैलेंस करेंगे यहाँ इसको. ये बॉब है, वुड बी हियर. टेंशन इन द स्ट्रिंग, वेयर इज द वेट एक्टिंग? डाउनवर्ड्स. कैन आई से वेयर इज द इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स? रिपल्सिव ना. अच्छा और एक चीज हम बना सकते हैं. कैन आई से इफ दिस इज थीटा, दिस विल आल्सो बी थीटा? बोलो
If this is theta, this will also be theta. Yeah. Can you apply Lamy's theorem over here? Lamy's theorem aata hai, Lamy's theorem lagane ke liye. Come on, bataiye. W upon ये पूरा एंगल कितना रहेगा भाई 90 प्लस थीटा तो इट बी साइन 90 प्लस थीटा यस और नो क्लियर है एफ ई अपॉन ये एंगल कितना है ये पूरा एंगल 180 है उसमें से थीटा चला गया तो इट बिकम साइन 180 माइनस थीटा बोलो is equal to t upon इन दोनों के बीच में एंगल कितना है 90 तो sin 90 देख लो जिन लोगों को Lamy's theorem लगाने आता है हमने Lamy's theorem लगाया yes or no sir those who don't know they have to learn याद है ना अच्छा अभी हमने इसको पानी में डाल दिया तो टेंशन तो चेंज हो जाएगा t dash Weight will remain same or it will change beta in water? Change. Change because there is up thrust also. Electrostatic force jo hai wo same rahega. Because electrostatic force depends on the charge not on the mass. Change ho jayega same rahega. Same rahega. What is the electrostatic force ka formula? 1 upon 4 pi epsilon naught k. Iska k kitna tha beta? 1. Iska k kitna hai? K. So Fe will become Fe by k. अरे वही तो फाइंड करना है भाई यहाँ पर फोर्स जो के था दैट इज एफ बाय वन यहाँ पर हो जाएगा एफ ई बाय के डिड यू अंडरस्टैंड ना एंड आई टेलिंग यू थीटा इज सेम तो अगर थीटा इज सेम ये भी थीटा रहेगा ना चलो इधर Lamy's theorem लिखो कम ऑन डब्ल्यू डैश अपॉन साइन 90 प्लस थीटा व्हाट एफ ई बाय के अपॉन साइन सेम रहेगा एंगल्स 180 माइनस थीटा एंड विल बी टी डैश बाय साइन 90 करेक्ट ना नाउ हाउ टू डू दिस सम इसी को क्या हम लिख सकते हैं कैन आई डिवाइड देखिए वन और टू को मैं डिवाइड कर सकता हूँ कैन आई से डब्ल्यू बाय डब्ल्यू डैश बाकी सब एंगल तो कैंसिल हो जाएगा ना नीचे का विल बी एफ ई बाय के और टी टी के साथ में वी डोंट वांट टू प्ले बिकॉज़ वी डोंट नीड ओनली अ मान एफ ई एंड एफ ई विल कैंसिल व्हाट विल बी द आंसर कमिंग के अच्छा वेट ऑफ द बॉब कितना है एमजी वेट इन एयर कितना होता है एमजी और वेट इन वाटर कितना रहेगा एमजी माइनस अपथ्रस्ट एंड अपथ्रस्ट इज वी सिग्मा जी यस और नो अच्छा मास को क्या मैं लिख सकता हूं डेंसिटी इनटू वॉल्यूम तो दिस विल बिकम वी रो जी क्योंकि इसका रो है ना देखो ना वी रो जी माइनस वी सिग्मा जी विल बिकम के कैन आई कैंसिल द वी जी तो व्हाट इज के का वैल्यू रो अपॉन रो माइनस सिग्मा अंडरस्टैंड व्हाट्स हैपनिंग ये कुछ अच्छे लेवल का क्वेश्चन था कॉपी दिस डाउन लिसन अवे We are doing sums based on electric field. Very famous question which comes in the examination, please write it. Two positive charges, 16 microcoulomb. Two positive charges, 16 microcoulomb and 4 microcoulomb are separated by a distance of 3 meter. Are separated by a distance of 3 meter. Find the point on the line. Find the point on the line where the electric field is zero. Where the electric field is zero. No, so neither. There are how many charges? Two. What are the names? 16 and 4. So this is 16 microcoulomb. That's 4 microcoulomb separated by a distance of how many meter beta? 3 meter.
बीच में हमको ऐसे पॉइंट फाइंड करना है वेदर नेट इलेक्ट्रिक फील्ड इज जीरो. सुनिए बात इधर, लेट दिस डिस्टेंस बी एक्स विल बिकम 3 - x बेटा, याद है ना. अच्छा इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन क्या होता है, अवे फ्रॉम द पॉजिटिव चार्ज, पॉजिटिव चार्ज अवे, तो इसका इलेक्ट्रिक फील्ड रहेगा ई वन एंड इसके कारण इलेक्ट्रिक फील्ड विल बिकम ई टू राइट एंड ई वन विल बिकम इक्वल टू ई टू. दैट मीन्स व्हाट, नेट इलेक्ट्रिक फील्ड एट दिस पॉइंट इज व्हाट, जीरो. तो कैन आई से एट दिस पॉइंट, ये पॉइंट को नाम देते हैं पी, कैन आई से एट पी ई वन विल बिकम इक्वल टू ई टू. ई का फॉर्मूला याद है, के क्यू बाय आर स्क्वायर. You do a point charge as k q by r square. So k k will cancel. I am not writing. Q is 16 by x square. And e2 kya rahega? Q by x square. But x is 3 - x the whole square. Now remember this thing. You have to take square root. Square root will become what? 4 by x will become 2 by 3 - x. So 6 - 2x will become equal to x. So x will become equal to 2 meter. तो ये x है 2 meter यहां से, तो यहां से कितना रहेगा बेटा 1 meter. Yes or no? So this is how you solve it. Here there is a shortcut also, we can solve by the shortcut also. X will become d upon root of q2 by q1 plus 1. ठीक है, q2 जहां से x नहीं लिया गया है, q1 जहां से x लिया गया है. x कहां से लिया गया है, tell me. Q1 वो है जहां से x लिया गया है, 16 रहेगा. तो आप यहां पर d कितना रहेगा बेटा, 3 Q2 by Q1. Q2 कौन रहेगा, 4 by 16 plus 1. This will become 3. ये कितना हो जाएगा, 4. 4 का रूट होता है हाफ, हाफ प्लस 1, 3 by 2. Getting it? ग्रेविटेशन के लिए भी कर सकता है रूट ऑफ एम टू बाई एम वन प्लस वन, मगर एक चीज हमको ध्यान में रखना है, जहां से नापा जा रहा है वो वन है. अच्छा अगर ये अनलाइक चार्जेस होते तो बेटा, तो ये माइनस होता एंड द चार्ज वुड बी आउटसाइड द सिस्टम. दिस आई एक्सप्लेन्ड यू इन द सिनॉप्सिस आल्सो. तो यहां पर दोनों सेम चार्ज है इसलिए प्लस है, अगर दोनों ऑपोजिट चार्जेस होते तो यहाँ पर क्या आता, माइनस है. ऐसे सब सम्स आपके लिए बोनस है, यू कैन डायरेक्टली डू इट. गेटिंग इट? तो ऑलवेज रिमेंबर, सिस्टम के अंदर रहेगा तो प्लस रहेगा और सिस्टम के बाहर आ जाएगा तो माइनस हो जाएगा. यू गेट इट? वील डू अनदर क्वेश्चन प्लीज. A charge Q 1 microcoulomb is placed at 1, 2, 4. Find the electric field at
0, minus 4, 3. 0, minus 4, 3. तो देखिए इधर क्या कह रहा है. सपोज दिस इज द कोऑर्डिनेट एक्सिस, जेड भी है. चार्ज कहां पर प्लेस्ड है? 1, 2, 4. मतलब ये क्यू है विच इज प्लेस्ड एट 1, 2, 4. कैन आई कॉल दिस एज द आर क्यू वेक्टर? ठीक है. देयर इज अनदर पॉइंट 0, -4, 3. सपोज यहां पर है 0, -4, 3. ऐसे ही रैंडमली मैंने बनाया. इस पॉइंट को नाम देते हैं पी. तो दिस वेक्टर विल बिकम आर पी बार फ्रॉम द ओरिजिन. बोलो, आई वांट टू फाइंड द इलेक्ट्रिक फील्ड एट दिस पॉइंट ड्यू टू दिस चार्ज. तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड यहां पर ढूंढना है हमको इसके कारण. ऐसे रहेगा ना इलेक्ट्रिक फील्ड. तो इलेक्ट्रिक फील्ड इज डायरेक्टेड अवे फ्रॉम द पॉजिटिव चार्ज. पॉजिटिव चार्ज यहां पर है ना. देखो भाई, कैन एनीवन टेल मी व्हाट इज दिस वेक्टर इक्वल टू? ट्राइंगल दिख रहा है? ट्राइंगल लो. दिस वेक्टर विल बी आर पी वेक्टर माइनस आर क्यू वेक्टर. ट्राइंगल लो ना. दिस प्लस दिस हैज टू बी दिस. गेटिंग इट? आर पी वेक्टर माइनस आर क्यू वेक्टर. अच्छा, हाउ टू गेट आर पी वेक्टर माइनस आर क्यू वेक्टर? आर पी वेक्टर माइनस आर क्यू वेक्टर विल बिकम, सुनिए, दिस माइनस दिस. तो जीरो माइनस वन क्या होगा? माइनस वन आई कैप. माइनस फोर माइनस टू माइनस सिक्स जे कैप. थ्री माइनस फोर क्या होगा? माइनस के कैप. आई यू अंडरस्टैंडिंग व्हाट इज हैपनिंग? पी माइनस क्यू, आर पी माइनस आर क्यू इज पी माइनस क्यू ना. एंड इट इज रिटन इन टर्म्स ऑफ आई जे के बिकॉज वी नीड डायरेक्शन ऑल्सो. अच्छा, कोई बता सकता है इसका मैग्नीट्यूड क्या होगा? निकालने आता है मैग्नीट्यूड. रूट ऑफ वन स्क्वायर प्लस सिक्स स्क्वायर प्लस वन स्क्वायर, दैट इज रूट 38. मीटर लेते हैं हम लोग. पर हमको ये थोड़ी चाहिए, हमको तो इलेक्ट्रिक फील्ड चाहिए. इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला डू यू नो? 1/4πε0 q/r². लुक ओवर हियर, कैन आई राइट दिस एज 1/4πε0 q/r³ into rp वेक्टर माइनस rq वेक्टर? बेटा ये क्यूब है, ये भी r है, तो r और ये r कैंसिल हो गया, r स्क्वायर ही आएगा ना एंड में. और इफ यू वांट टू राइट, यू कैन राइट मैग्नीट्यूड ऑफ rp वेक्टर माइनस rq वेक्टर द होल क्यूब. बोलो, तो देखो ना, अपने आप ये कैंसिल होगा कि नहीं होगा. अभी इसमें वैल्यू डालना है. e का वैल्यू क्या रहेगा बेटा? 9 × 10⁻¹. q is 1 माइक्रो कूलम माइनस 6. रूट 38 का क्यूब एंड दिस विल बी दिस वेक्टर ना, माइनस 1 आई कैप माइनस 6 जे कैप माइनस के कैप. दिस इज द आंसर एंड आंसर विल कम इन व्हाट? न्यूटन पर कूलम. समझ में आ गई बात? जनरल ढूंढना है तो जनरल तो एकदम आराम से ढूंढ सकते हैं हम लोग. ठीक है, वर्क डन बाय इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स फ्रॉम ए टू बी विल बी माइनस ऑफ यू पोटेंशियल एनर्जी एट बी माइनस पोटेंशियल एनर्जी एट ए, दैट विल बी माइनस डेल्टा यू. और वर्क डन फ्रॉम इनिशियल टू फाइनल इज माइनस ऑफ यू फाइनल माइनस यू इनिशियल माइनस डेल्टा यू. तो ये ऐसे तो समझ नहीं आएगा. आई विल एक्सप्लेन दिस इन केस ऑफ ग्रेविटेशन because we can imagine gravity properly. Where is gravitation force directed? Downwards. So suppose this is the earth. This is gravitational force ka field na beta. Right? Isko hum naam dete e. E bar. Aap socho gravitation hai actually electric field na. Because both are conservative fields, right? Abhi suppose ek apple hai yahan par tha. Kaun si point hai initial? अब क्या नाम देंगे? ए. यहां पर लेकर आ गए हम.
final per. That is B. Can I say work done from A to B or from initial to final in taking the apple? Yes or no? Will be minus of what is potential energy final beta? Its potential energy is point par kitna rahega sep ka? MGH is point par kitna rahega beta? Zero. Zero hota hai na? So what will be the general formula? Minus MGH minus zero. That will give you this. And this is work done by who? Which force? Gravitational force. If you take an apple up, work done by external agent is positive. But work done by gravity is negative. Ye dekho. And the similar forces are, kyun? Work done by external agent is positive. Because force bhi kahan par hai? Upar. Displacement bhi kahan par hai? Upar. But work done by gravitational force kahan hai? Negative hai. Why? Because where is the force directed? Down. And where is the displacement of the body? Up. Ye hai. Achha, wohi toh yahan par hai. Wohi toh yahan par hai. Achha, if I write this formula, it's work done from initial to final. Will be U final minus U initial. So this work done, if it comes positive, then this work done is by whom? External agent. So agar hum force ki baat karte hai, conservative force ki, to delta U aayega. Kyun? Kyunki jaise hum upar ja rahe hai beta, potential energy badh raha hai. Okay, potential energy badh raha hai. If you are going against the field, field niche hai na? If you are going against the field, potential energy is increasing. And if you are going in the direction of the field, potential energy is decreasing. Agar hum niche aayenge field ke direction mein, to potential energy kam hoga. Wohi kehna cha raha hai. Because U final kya ho jayega? Okay, यहाँ पर work done by electrostatic force के कारण potential energy will increase. चलो इतना copy करो. I mean वो है. Understanding, ठीक है? So if you go in the direction of the field, conservative field, potential energy will decrease. If you go opposite to the direction of the field, potential energy will increase. That is the system. Second part, rub this. Potential energy due to system of charges. Due to system of charges. I'll give you an example so that you can understand. Okay? Potential energy due to system of charges, beta. Look over here. There's a square. Square is there. Charges are located over here. Look over here. Q1, Q2, Q3. Q4. और हम इसका डिस्टेंस जो लेंगे वो लेंगे R12, R23, R34, R14. डायगनल भी हो जाएगा. दिस विल बिकम R13 एंड ये डायगनल हो जाएगा R24. आर यू अंडरस्टैंडिंग? दे आस्किंग व्हाट इज द पोटेंशियल एनर्जी ऑफ द सिस्टम. बेटा पोटेंशियल एनर्जी ऑफ द सिस्टम का फॉर्मूला विल बिकम 1 upon 4 pi epsilon naught
Q1 Q2 by R12. Plus Q2 Q3 by R23. Q3 Q4 by R34. Then Q4 Q1 by what? R14. Something is left, yes. Or koi jodi baki hai? Q1 Q3 by R13. And or koi baki hai? Q2 Q4 by R24. कितनी जोड़ी है? सिक्स. पता कैसे चलेगा छह जोड़ी आएगी? हम कुछ भूल जाएंगे तो ऑलवेज रिमेंबर नंबर ऑफ पेयर्स विल बी एन इनटू एन माइनस वन डिवाइडेड बाय टू माइनस द नंबर ऑफ चार्जेस. कितने चार्जेस है? कितने चार्जेस है? फोर. तो विल बी फोर इनटू थ्री बाय टू. कितनी जोड़ी आएगी? सिक्स. करेंगे. अच्छा, इसकी जगह क्या रहेगा? नंबर्स रहेगा. आपको नंबर्स पुट करना है, नथिंग एल्स. अंडरस्टैंडिंग? आंसर विल कम इन जूल्स बिकॉज इट इज एनर्जी. ट्राइंगल हो तो कितनी जोड़ी आएगी? ट्राइंगल हो तो इट बी थ्री इंटू थ्री माइनस वन डिवाइड बाई टू. थ्री जोड़ी आएगी. क्यू वन क्यू टू क्यू टू क्यू थ्री क्यू थ्री क्यू वन. अंडरस्टैंड? अच्छा, एक क्यूबॉइड हो तो कितनी जोड़ी आएगी? अच्छा, हर कॉर्नर पे हमने चार्जेस लगाए. कितने चार्जेस होंगे? कितने कॉर्नर्स होते हैं? एट कॉर्नर्स. एट सेवन बाई टू कितने हो गए? ट्वेंटी एट जोड़ी आएगी. अंडरस्टैंड? दे विल नॉट आस्क यू अबाउट क्यूबॉइड, बट आई एम जस्ट आस्किंग यू दैट ऐसे होगा. Understanding? Okay, sir. Now look at one question which we are doing is important. Take it here. बहुत अच्छा question है, so that you can understand. They are telling you that there are two charges which are located. यहाँ पर एक charge है at minus 3 meter. ये origin है 0 meter. यहाँ पर दूसरा एक charge है plus 3 meter पर. और यहाँ पर एक third charge रखा गया है at 4 meter. इसके वैल्यूज भी हम आपको दे देते हैं. दिस इज टू माइक्रो कूलम. टू माइक्रो कूलम. एंड बेटा, जो थर्ड वाला पार्टिकल है दैट इज मास इज वन ग्राम एंड माइनस फोर माइक्रो कूलम है. माइनस फोर माइक्रो कूलम है एंड इसका मास जो है दैट इज वन ग्राम. ठीक है? ओके, देखते हैं क्या होता है. चलो बताइए, इन दोनों के बीच में कौन सा फोर्स रहेगा? अट्रैक्टिव रिपल्सिव? अट्रैक्टिव. इस मोमेंट पर ये माइनस है, ये प्लस है ना, तो इन दोनों के यहां पर एक अट्रैक्टिव फोर्स रहेगा. लेट इट बी एफ. सुनिए, अच्छा यहां पर भी इसके कारण भी कौन सा फोर्स रहेगा? अट्रैक्टिव. यस और नो? वेयर विल द रिजल्टेंट फोर्स बी डायरेक्टेड? डाउनवर्ड्स. यस, एट दिस मोमेंट इट इज डायरेक्टेड डाउनवर्ड्स. एफ रिजल्ट. इसी के कारण ये जो चार्ज रेस्ट पर था ना, चलना शुरू करेगा.
आई वॉन्ट टू फाइंड द वेलोसिटी, ये 0 meter है, मैं साइड में कर देता हूँ. आई वॉन्ट टू फाइंड द वेलोसिटी ऑफ दिस चार्ज व्हेन इट रीचेज हियर. समझ आया? आई वॉन्ट टू फाइंड द वेलोसिटी ऑफ द -4 microcoulomb चार्ज व्हेन इट रीचेज द ओरिजिन. क्या करेंगे आप लोग, कुछ सजेस्ट कर सकते हैं? परफेक्ट परफेक्ट. हाउ डिड यू कम टू, व्हाई डिड यू कम, व्हाई डिड यू थिंक लाइक दिस? ठीक है ठीक है, आपने ग्रेविटेशन में ऐसे सम्स किए हैं, वेयर द सैटेलाइट वेयर द पॉइंट इज फॉलिंग फ्रॉम वन हाइट टू अनदर हाइट. Either also we can apply law of conservation of energy because electrostatic forces are also conservative forces. So can I equate energy at this point? Can I say total energy? Is point ko kya naam denge bhai? Is point ko naam dete hai P. And is point ko naam dete hai O. Can I say total energy at point P is total energy at point O? That is KE at point P plus PE at point P is KE at point O plus PE at point O. How much is the kinetic energy at point P? Zero. How much is the potential energy at point P? अच्छा वो system of charges का भी formula लगाना पड़ेगा बेटा. सुनिए बात इधर. Potential energy का formula अभी हमने पढ़ा. 1/4 pi epsilon naught. जोड़ी कितने बनेगी? तीन. एक दो दो तीन एक तीन. Right? This will be what? 2 - 1. अच्छा we have to substitute with sign ना. तो ये कितना हो जाएगा? 2 × 2. बताइए 2 × -4 माइक्रो इंटू माइक्रो होता है -12 बाय आर. अच्छा ये कितना है? ये 3 है, ये 4 है, तो ये होगा 5 meter. देखो ना 4 3, तो ये 5 meter. तो आर ये है, ये पहला जोड़ी. दूसरा जोड़ी क्या है ये दोनों का? कैन आई से दे आर द सेम थिंग? सी ना -4 3 / 5. तो कैन आई मल्टीप्लाई दिस आंसर बाय 2? Yes or no beta, it is the same thing. अच्छा तीसरा वाला जोड़ी कौन सा है बताइए? ये 2 × 2 - - 12 मतलब -12 / 6 ना. समझ आई बात? Yes or no? Yes or no? अच्छा अभी हम लोग इक्वेट करते हैं काइनेटिक एनर्जी एट ओ. काइनेटिक एनर्जी एट ओ इज हाफ एम वी स्क्वायर, जो हमको पता नहीं है. Can anyone tell me, जब चार्ज इधर आ गया, so what is the potential energy of the system? 1, 2, 2, 3, 1, 3. बताइए कौन सा रहेगा? 1/4 pi epsilon naught. Yes. बताओ. 2 × 2. ये 4 है ना, -4. 2 × -4. Micro micro -12 by कितना डिस्टेंस है यहां से यहां तक? 3. अच्छा यहां पर भी सेम है, तो कहना इसे (n)/2 प्लस इन दोनों के बीच में तो कितना ही है? वही है जो है. तो ये क्या रहेगा? यही रहेगा ना, दैट इज 2 × 2 - 12 / 6. कैन आई डू वन थिंग बेटा? कैन आई, ये जो चीज है और ये जो चीज है, इसमें से ये कैंसिल हो जाएगा. देखो सेम जोड़ी है ना, बाकी सब आप कैलकुलेट करिए. एम भी दिया हुआ है 1 gram. नो देयर इज नो ग्रेविटी ओवर हियर, देयर इज नो ग्रेविटी ओवर हियर. ग्रेविटी रहेगा तो आपको कंसिडर करना है, ग्रेविटी नहीं है यहाँ पर. ओके सो यहाँ पर द आंसर विल कम 6.2 meter per second. दिस यू कैन कैलकुलेट एंड गेट द आंसर. ठीक है, फॉर्मूलास I'll explain this formulas by some numericals. ऐसे ही समझ नहीं आएगा. If I tell you work done by electric force in taking the charge from A to B will be Q naught. Q naught is the charge which is taken into potential at A minus potential at B. देखिए यहाँ पर A B है ना, from A to B, तो यहाँ पर आएगा V A minus V B. By who? Which force? Electric force. और अगर work done by A to B by external agent या external force करना है, तो यहां पर आपको लिखना है Q0 VB - VA.
Can I say it will be just the minus sign by the electric force? Because magnitude will be the same, direction will be opposite. So if this is plus, this has to be minus, and this is minus, this has to be plus. इसको explain करने के लिए एक question लिखिए, आपको question से समझ में आ जाएगा. We'll write one question on the basis of this. Electric potential at A is 20 volt. Electric potential at A is 20 volt. And B is minus 40 volt. Find the work done by an external force and electrostatic force in taking the electron from B to A. सुनिए बात इधर. ओके, तो व्हाट इज द पोटेंशियल एट ए बताओ. ए पॉइंट का पोटेंशियल कितना बेटा? 20 वोल्ट है. बी पॉइंट का पोटेंशियल क्या है? बी कितना है? माइनस 40 वोल्ट. इलेक्ट्रॉन को कहां से कहां तक लेके जाना है? बी टू ए. इलेक्ट्रॉन को हमको लेके जाना है फ्रॉम बी टू ए. ऐसे आई सब्स्टिट्यूट दैट थिंग, देन यू विल कम टू नो. अच्छा, अगर इधर ए बी है तो ए बी है, अगर बी ए है तो बी ए होना चाहिए. सो कैन आई से वर्क डन इन गोइंग फ्रॉम बी टू ए इज क्यू टाइम्स ऑफ वी बी माइनस वी ए बाई विच फोर्स बेटा? इलेक्ट्रिक फोर्स. क्योंकि अगर बी ए है तो बी ए आएगा, दैट इज इलेक्ट्रिक फोर्स. क्यू का वैल्यू कौन है? क्यू कौन है? इलेक्ट्रॉन है. अच्छा, वी हैव टू सब्स्टिट्यूट विद साइन. व्हाट इज द साइन ऑफ इलेक्ट्रॉन? माइनस 1.6 इनटू 10 इज टू माइनस 19 वी बी माइनस वी ए. माइनस 40 माइनस 20 इज माइनस 1.6 इनटू 10 इज टू माइनस 19 इनटू क्या हो जाएगा? माइनस 60. ओके, this answer which is there will come minus 9.6 into minus plus 9.6 into 10 raised to minus 18 joule. Samjha? Acha, what will be work done by external agent? B2A by external agent kya rahega? Iska minus sign na, matlab agar ye plus hai to ye kya rahega? Minus rahega. I'll explain this everything now. Kya ho raha hai? Now listen over here, इसका कंसेप्ट सुनिए. ये तो ऐसे ही हमने मैकेनिकली कर लिया कुछ समझे बिना, बट मुझे कुछ प्रूफ करना था. वेयर इज द इलेक्ट्रिक फील्ड डायरेक्टेड फ्रॉम? इलेक्ट्रिक फील्ड इज डायरेक्टेड फ्रॉम हायर पोटेंशियल टू लोअर पोटेंशियल. हायर पोटेंशियल कौन सा है बताइए? सही है, कौन? वी है. मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे है, अरे है कि नहीं? हायर पोटेंशियल टू लोअर पोटेंशियल. इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे है. इलेक्ट्रिक फील्ड की खासियत आपको पता है? इधर ध्यान दीजिए, अगर ये इलेक्ट्रिक फील्ड है और अगर हम एक पॉजिटिव चार्ज यहां पर रख दें प्लस क्यू, तो इसके ऊपर ऐसे फोर्स एक्ट करेगा, रिमेंबर क्यू ई. मगर एक इलेक्ट्रॉन अगर हम रख दें तो फोर्स कहां पर एक्ट करेगा बेटा? उल्टा. दिस आई हैव टोल्ड यू इन द सिनॉप्सिस, याद है? देखिए क्या हो रहा है. इलेक्ट्रॉन के ऊपर उल्टा फोर्स लग रहा है कि सीधा फोर्स लग रहा है? इन द डायरेक्शन ऑफ द फील्ड लग रहा है कि ऑपोजिट टू द डायरेक्शन ऑफ द फील्ड लग रहा है? ऑपोजिट. तो जो काम करना था इलेक्ट्रिक फील्ड को वही कर रहा है. तो इज द वर्क डन पॉजिटिव और नेगेटिव? पॉजिटिव. और एक्सटर्नल फोर्स क्या कर रहा है? उल्टा काम कर रहा है, माइनस. अगर फील्ड को जो काम कर, अगर एप्पल अपने ऐसे रख के छोड़ दिया तो द फील्ड विल डू पॉजिटिव वर्क और नेगेटिव वर्क? तो जो काम उसको करना था वही कर रहा है वो. क्या कह रहा हूं मैं? ओके, ये काम अगर ऐसे होता तो ये आंसर नेगेटिव आता. इसीलिए मैंने क्वेश्चन कराया था कि आपको समझ आएगा, वरना ये ए बी तो याद रखना, ये ए बी है तो ये ए बी रहेगा, और ये ए बी है तो ये क्या रहेगा बेटा?
भी है बाय एक्सटर्नल रीजन. दिस इज इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड बिकॉज एग्जाम में ना माइनस प्लस का प्रॉब्लम होता है आंसर में, चार आंसर में माइनस प्लस सब आंसर 40 40 40 40 रहेगा, माइनस रहेगा माइनस रहेगा प्लस रहेगा, तो आपको पहचानना है कि कौन सा आंसर क्या रहेगा. With the heading as potential, you know potential at a charge of a charge due at a given point is 1 upon 4 pi epsilon naught q by r. Pata hai na? At a given point due to a charge 1 upon 4 pi epsilon naught q by r. Do charge rahenge to q1 by r plus q2 by r ya q1 by r1 plus q2 by r2. Acha, you have to substitute over here also with sign. Ek question likhi aapko samajh aayega. टू चार्जेस आते हैं क्यू एन माइनस थ्री क्यू, क्यू एन माइनस थ्री क्यू सेपरेटेड बाय डिस्टेंस ऑफ वन मीटर, सेपरेटेड बाय डिस्टेंस ऑफ वन मीटर. फाइंड द पॉइंट वेयर द इलेक्ट्रिक पोटेंशियल इज जीरो, फाइंड द पॉइंट वेयर द इलेक्ट्रिक पोटेंशियल इज जीरो. ये है एक है प्लस क्यू और एक है माइनस थ्री क्यू सेपरेट बाय डिस्टेंस ऑफ वन मीटर. आई वांट टू फाइंड द पॉइंट वेयर द पोटेंशियल इज जीरो. अच्छा, यहाँ पर सिनॉप्सिस में याद है हमने आपको दिया था दो पॉइंट रहेगी, एक पॉइंट रहेगी इन द सिस्टम और एक पॉइंट रहेगी आउटसाइड द सिस्टम. सपोज आई फाइंड इन द सिस्टम, कैन आई से इस पॉइंट पर लेट दिस डिस्टेंस बी एक्स, सो दिस डिस्टेंस विल बी वन माइनस एक्स. इधर पोटेंशियल जीरो है, इसका पोटेंशियल जीरो है मतलब v1 ड्यू टू हिम प्लस v2 ड्यू टू हिम विल बिकम जीरो. यस और नो? तो v1 प्लस v2 इज जीरो. v1 का फॉर्मूला क्या रहेगा, k q बाय x. यहां पर यहां से क्या रहेगा बेटा, k माइनस थ्री क्यू सब्स्टिट्यूट विद साइन बाय 1 माइनस एक्स शुड बिकम जीरो. बोलो, के एन के कैंसिल, माइनस उधर जाके प्लस हो गया तो ये क्या हो गया, क्यू बाय एक्स, थ्री क्यू बाय 1 माइनस एक्स, क्यू एन क्यू कैंसिल बिकम 1 माइनस एक्स इज इक्वल टू 3x, सो 4x विल बिकम 1, सो x विल बिकम 1 बाय 4, दैट इज 0.25 मीटर. बोलो, समझ में आ रही है बात? अच्छा, वेयर इज द अदर पॉइंट आउटसाइड द सिस्टम, मतलब क्या, मतलब अगर ये क्यू है और ये माइनस थ्री क्यू है तो यहां पर पॉइंट रहेगा वेयर वी वन प्लस वी टू विल बिकम जीरो. यहां से एक्स है तो यहां से कितना रहेगा बेटा, ये वन है ना तो यहां से रहेगा वन प्लस एक्स. सो कैन आई से वी वन क्या रहेगा, वी वन प्लस वी टू जीरो ना, के क्यू बाय एक्स प्लस के माइनस थ्री क्यू बाय वन प्लस एक्स विल बिकम जीरो. के एन के कैंसिल, क्यू एन क्यू कैंसिल, ये प्लस हो गया तो वन बाय एक्स विल बिकम थ्री बाय वन प्लस एक्स, तो वन प्लस एक्स विल बिकम थ्री एक्स, सो टू एक्स विल बिकम वन, सो एक्स विल बिकम 0.5 मीटर. बोलो, एकदम सिंपल सिंपल चीज है. अच्छा, इसका शॉर्टकट याद है किसको, रूट नहीं लगाना है इधर, रूट नहीं लगाना है इधर. एक्स विल बिकम बी अपॉन क्यू टू बाई क्यू वन प्लस माइनस वन, प्लस भी आएगा माइनस भी आएगा, दो आंसर आएंगे ना बेटा. अगर हम प्लस लगाएंगे तो देखते हैं क्या आंसर आता है. डी में डी क्या है, वन, क्यू टू इज द अदर चार्ज, मैग्नीट्यूड कितना है इसका, थ्री क्यू बाय क्यू प्लस वन, तो ये कैंसिल हो गया, थ्री प्लस वन क्या आता है फोर, तो वन फोर्थ आंसर है. देखो, वन फोर्थ आंसर आया. और अगर माइनस करेंगे तो क्या हो जाएगा, थ्री माइनस वन क्या होगा बच्चा, अगर माइनस लगाएगी तो आंसर क्या हो जाएगा, वन बाई टू, तो आंसर विल कम वन बाई टू मीटर. दोनों आंसर देखे ना, एक एक सेकेंड में आंसर आता है आपको. बट क्यू टू क्या है, जहां से आप नहीं ले रहे हो, और क्यू वन क्या है, जहां से आप नाप रहे हो, दैट इज इंपॉर्टेंट. Anything you cannot take Q1 and Q2.
गेटिंग इट? और एक क्वेश्चन लिखिए लास्ट वाला, ये फिनिश इट ऑफ देन. फोर चार्जेस आर प्लेस्ड at the center, at the vertices of a square. At the vertices of the square, find the potential at the center. Find the potential at the center. मैं आपको डायग्राम देता हूँ, आप मुझे आंसर देखकर भी बता सकते हो. ये सब माइक्रो कूलम में. And ये A है. Tell me what is the potential at the center. Kajal, बताइए आंसर. जीरो है डायरेक्टली. इजी वाला आंसर तो जीरो ही रहेगा. हाउ? व्हाट इज द फॉर्मूला? 1/4 epsilon naught q/r. तो +4/2 diagonal -4/2 diagonal. अरे बाबा, दिस एंड दिस विल कैंसिल ना. एंड -2/2 diagonal +2/2 diagonal विल आल्सो बिकम जीरो बिकॉज डिस्टेंसेस आर सब आर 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 आर. अच्छा, एक ट्रिक है. अगर सब डिस्टेंसेस सेम हो, आप चार्ज को जोड़ के देख लो. सब चार्ज को जोड़ के देख लो, कितना है आंसर? जीरो. तो अगर आर सेम है तो आपको सब चार्ज को जोड़कर देखना है. अगर आंसर जीरो आएगा तो पोटेंशियल भी कितना रहेगा बेटा? जीरो. Because 1/4 epsilon naught r will come common, अंदर ब्रैकेट में आएगा q1+q2+q3+q4 ना. पता ही नहीं है क्या हो रहा है. ठीक है, so total potential at the center will become zero. मगर अगर ये चार्ज नहीं होता तो ये दोनों तो कैंसिल करते हैं, मगर इसके कारण नेगेटिव पोटेंशियल होता है. दैट विल बी 1/4 epsilon naught -2 by r. And it is not a vector quantity, it is a scalar. सीधा जो number है वही number है. Answer will come in volt. Potential है ना? Answer will come in volt. ठीक है, sure. Thank you.